गाइस, वेलकम बैक योर जी के इलेक्ट्रिकल चैनल। और आज है मेरे पास ये एक होम थिएटर। तो ये मैंने पहले ही खोल लिया है ताकि आपका कीमती वक्त वेस्ट ना हो। तो सबसे पहले मैं अपने एम्पलीफायर की आवाज़ कम कर लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ इसका फ्रंट, जो कि है ये दिखावटी पीस है, इसमें हमें कुछ नहीं करना। मैं बात करता हूँ इसकी बिल्ड क्वालिटी। ठीक है, इसका मैंने 4 इंच का अंदर का बूफर देखा, बूफर की क्वालिटी भी ठीक है, पूरा रबड़ का फिनिश है। लेकिन जब तक ये ठीक है, जब तक ये चल रहा है, अगर ये नहीं चलेगा तो ये ठीक नहीं है। तो दोस्तों, इसमें लाइट भी आ रही है, सब चीज़ हो रहा है, लेकिन ऑडियो नहीं आ रही इसके अंदर से। तो उसी के बारे में आज मैं आपको बताऊंगा और इसकी प्रॉब्लम को भी सोल्व करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं इसकी वायर लगा के आपको चला के दिखा देता हूँ। तो ये आपको दिख रहा होगा, इसमें लाइट आ गई। और ये देखिए, इसमें किसी भी प्रकार की ना ऑडियो आ रही है ना हमिंग आ रही है। चाहे ऑडियो इनपुट पे आप हाथ रख लीजिए, चाहे आउटपुट पे। वॉल्यूम इसकी फुल है, बेस भी फुल है, ऑडियो नहीं आ रही। मैं इसमें एक बार आपको USB पेन ड्राइव भी लगा के दिखा देता हूँ। अब इसमें कुछ हमिंग आ रही है, तो मैं इसमें ये मैंने लगा दी पेन ड्राइव, और गाना हमारा प्ले हो चुका है, लेकिन इसके अंदर ऑडियो नहीं आ रही है। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा? सबसे पहले मैंने इसको ऑलरेडी पहले से खोल रखा है, मेरे पास इसका एक स्पीकर है, मैं इसको भी लगा के आपको दिखा देता हूँ। आयरन को रखता हूँ अपने साइड में, और तो ये मैंने लगा दिया और कोई ऑडियो नहीं आ रही। तो सबसे पहले मैं आज इसके अंदर का दिखा दूँ। तो अंदर का लुक काफ़ी अच्छा है। 4 इंच का आपको स्पीकर दिख रहा होगा। ट्रांसफार्मर हमारा डबल सप्लाई में 12012 और 012। तो ट्रांसफार्मर भी हमारा कॉपर का लग रहा है मेरे को, अच्छा है, हैवी है। और ये किट है हमारी 20-30। एक बार मैं आपको किट दिखा दूँ। तो ये इसकी समस्या है, मैंने ऑलरेडी इसको खोल लिया था। तो यहाँ पे ऑडियो इनपुट की वायर लग रही है, तो यहाँ पे हाथ लगाते ही चल रहा है, लेकिन फिर भी हमारी साउंड नहीं आ रही। तो मैं अब इसको डायरेक्ट ऑडियो इनपुट करूँगा, डायरेक्ट इसमें ऑडियो इनपुट करके आपको दिखाऊंगा। तो जो इसकी ये वाली पिन है, मैं आपको दिखा दूँ, रेड वायर, ये हमारी ऑडियो इनपुट है। और मैं यहाँ पर डायरेक्ट जो मेरी एम्पलीफायर से ऑडियो आउटपुट की ऑक्स की जो पिन आ रही है, उससे इसके अंदर ऑडियो इनपुट करने वाला हूँ। और ये NCS का म्यूज़िक इसके अंदर प्ले करके दिखाऊंगा। तो मैं इसमें सबसे पहले, और दोस्तों ये एक और बात, कोई भी काम करें तो सबसे पहले अपना एम्पलीफायर या जो भी हमारी ये चीज़ है इसको बंद कर लें, उसके बाद ही कोई टाके वगैरह लगाए, नहीं तो शॉर्ट का IC जलने का प्रॉब्लम हो सकता है, रिस्क बहुत ज़्यादा होता है। ये मैं एक्सपीरियंस बता रहा हूँ क्योंकि मेरे साथ ऐसा हो चुका है। तो मुद्दा यही है, आपके साथ एक्सपीरियंस साझा करने का और अच्छे से अच्छे आपको गाइड करने का। तो अभी मेरा आयरन गर्म हो रहा है और फिर मैं इसमें आपको टाका लगा के दिखाता हूँ। तो मेरा आयरन हो चुका है गर्म, और मैं अब आपको इसमें ये वाला इसका टाका लगा के दिखाता हूँ। तो ये हमारा ग्राउंड है और ये दोनों हमारे लेफ़्ट राइट चैनल है। बीच वाला दोस्तों इसका ग्राउंड नहीं है, इसलिए मैं पहले एक ग्राउंड पे लगाता हूँ, बाकी दोनों चैनलों को, जो दोनों चैनल की ऑडियो है, उन दोनों पे एक ही तार लगाऊंगा, यानी दोनों को एक ही साथ कनेक्ट कर लूँगा। तो जैसा कि आपको दिख रहा होगा, मैं जूम करके आपको दिखा दूँ, ये हमारा लग चुका है। तो मैं दोनों को दोनों पे आयरन की मदद से आपको दिख रहा हो तो दोनों को
ये चिपका लेता हूँ अच्छे से। तो अब हमारे दोनों चिपक चुके हैं और अब मैं इसमें ऑडियो इनपुट करता हूँ। तो इसमें इसके बिजली के तार लगाता हूँ और आपको चला के दिखाता हूँ। तो मैं अपने एम्पलीफायर की वॉल्यूम कर देता हूँ बिल्कुल लो, और जो इससे ऑडियो आ रही है इस वायर की मदद से। तो दोस्तों आपको इसकी साउंड आ रही होगी और इसकी बेस की, तो सही बात है। इसकी सिर्फ जो ऑडियो इनपुट की जो हमारी ये रेड वाली केबल है आपको दिख रहा होगा, इसकी ये ख़राब हो चुकी है। तो मैं इसको बस चेंज कर दूंगा और हमारा होम थिएटर बिल्कुल सही। तो मैं इसके आपको चारों चैनल दिखाता हूँ। ये आपको सिर्फ बेस की आवाज़ आ रही होगी। तो हमारे चारों चैनल अच्छे से वर्क कर रहे हैं। तो ये छोटी सी प्रॉब्लम थी दोस्तों, जिसकी वजह से हमारा होम थिएटर नहीं चल रहा था। और इसे लगाने पर आपको इसकी बेस क्वालिटी भी पता लग जाएगी और हमारा बेस का वॉल्यूम काम कर रहा है। एक बार और बस मैं इसकी ऑडियो इनपुट की वायर चेंज कर दूंगा और फिर मैं आपको इसे एक बार पैक करके पूरा चला के दिखाता हूँ। तो मैं दिखा दूँ, मैंने इसके सारे कनेक्शंस, और मैं अंदर से दिखा दूँ, मैंने इसके सारे कनेक्शंस भी कर लिए हैं और ये एकदम ओके हो गया है अब। तो इसमें बस छोटी सी कमी थी। अगर इसको हम दुकान पे ले जाते तो दुकान वाला आराम से 100-200 रुपये हमें इसके चार्ज कर लेता है। लेकिन मैं दिखा दूं, मैंने फिट कर दिया था, तो सब चीज़ मैंने कर लिया है। बस ये जो हमारी एक लीड निकली हुई है ये ऑक्स की है, इसको मैं बाद में लगा दूंगा। पहले मैं अब इसको आपको चला के दिखा देता हूँ। और इसके सभी ये 5.1 है, तो इसके सभी चैनल चल रहे हैं। अब एक स्पीकर लगा लेता हूँ मैं, और अब लगाता हूँ मैं इसकी वायर, और यहाँ पहले मैं लगा लेता हूँ इसकी पेन ड्राइव। तो ये हमारा ग्रीन एलईडी वगैरह इसकी सब NCS का गाना प्ले करके दिखाता हूँ कि कॉपीराइट आ जाएगा। A broken glass while I'm thinking in my head. I mind my own, I don't even break a sweat. तो चैनल बनाए तो चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। कैसी लगी वीडियो को कमेंट में बताना दोस्तों। और आपको क्या पसंद है, आप क्या देखना चाहते हैं मेरे को कमेंट में बताओ और सजेशन दो, ताकि मैं आपके लिए और इन्फॉर्मेटिव वीडियो बना सकूँ। और अंत में थैंक्स फॉर वॉचिंग।